दोस्तों यदि आपको खांसी हो रही है तो खांसी के लिए एक सूप बताता हूं जो आपको पीना चाहिए, जिसमें आपको बहुत अच्छी राहत मिलेगी। इस सूप को बनाने के लिए काली मिर्च, नींबू का रस, हल्दी, लहसुन और अदरक डालना है। इसको बॉईल करना है। साथ में आपको प्याज डालना है, धनिया डालना है और वेजी स्टॉक पाउडर डालना है। वेजी स्टॉक पाउडर आपको कहीं भी किसी भी किराना शॉप पे मिल जाएगा। इसको मिला के दिन में कम से कम 2 बार पिएंगे, आपको खांसी में राहत मिलेगी। दोस्तों आपने ये सूप पिया कि नहीं पिया, इससे आपको क्या फायदा मिला, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। थैंक यू।